Hello cuties, hello beautiful smiles. Let's unbox a new parcel. आज हम एक नई अनबॉक्सिंग करने वाले हैं. लेट्स सी कि इसमें क्या निकलता है. सो लेट्स अनबॉक्स इट. आई थिंक इट्स अ होम डेकोर. सो ये होम डेकोर के लिए पार्ट 2 को ज़रूर देखिएगा. दिस इज़ द पार्ट 1 ऑफ दिस वीडियो. और इस वीडियो में इस होम डेकोर को हमने अनबॉक्स किया सेकंड वीडियो के लिए. जस्ट स्टे ट्यून्ड. बाय बाय.